मशरूम मेकिंग प्रोसेस इन फार्मिंग फैक्ट्री प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल वीडियो लाइक एंड शेयर और ये पहले मशरूम को उगाने के लिए उसका फीड तैयार किया जाता है फैक्ट्री में उसका बीज तैयार करने के लिए उसमें काफ़ी कुछ ऐड करते हैं देखो कैसे मशीन से ऐड होता है प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल वीडियो लाइक शेयर एंड कमेंट मशरूम मेकिंग प्रोसेसिंग फैक्ट्री मशरूम फार्मिंग प्रोसेस जी फिर खाद कल पैकिंग किया जाता है पन्नी में फिर पैकिंग होकर आगे इसका स्ट्राइक किया जाएगा और जी इसकी हवा निकालने के लिए इसमें शेख कर दिया आगे फिर देखें क्या करते हैं अब इसके रैक को अंधेरे में लगा दिया बीज भरकर इस पर स्प्रे कर दिया कोई बीमारी ना आए पांच छः दिन रखने के बाद इस पे बीज बो दिया है देखें अब बीज इसमें बोया जाएगा आगे फिर देखें इसको क्या करते हैं आज फुल वीडियो फैक्ट्री में ऐसे खुंबे उगाते हैं मशरूम फिर ऐसे रैक में चिन्ह लिया जाता है इसको तकरीबन बीस पच्चीस दिन में प्रॉपर इसकी उग कर आ जाएगा पूरा ये देखो इसमें उल्ली बन गई है अब उल्ली बनने के बाद इसका प्रोसेस स्टार्ट होता है एक हफ्ते के बाद ये उगने लगती है देख कैसे कंटेनर में सा करते हैं जी अब पन्नी को हटा दिया दे जाएगा देखें ऐसे उगने लगी तकरीबन दस दिन के बाद इसको ज़्यादातर टेम्परेचर ठंडे में रखना पड़ता है लो जी पानी का फुहारा चला के पानी दिया जाता है इसको हल्का हल्का अब इसको तोड़ लिया जाता है ऐसे जो खुम्बे बन गई है तैयार हो है। तकरीबन बीस दिन में तैयार हो जाती है महीने में तो बार इसकी खेती हो जाती है इसमें से दोबारा उगे जाएंगी इस इसी फनी में से मशरूम प्रोसेस मेकिंग एंड फैक्ट्री कटिंग पीस एंड एंड पैकिंग we're going to store and paul barmart supermarket now fill up the cooler In cold temperature, fill up now packing in the container, seal up packing and cap on tight please subscribe my channel video like share and comment watch full video mushroom making process in factory now packing our big mushroom and container packing. Now striking our packing, cleaning process, then packing. Quality, too much protein in mushroom or vitamin in mushroom. Please subscribe my channel, video, like, share, and comment and watch our video i like mushroom too much protein please subscribe my channel video like share and comment Thank you for watching my video.